मियामोंगचांग। अभी हम लोग आ रहा है एलिफेंट फॉल में। रास्ते में लेना था लेकिन हमारा एक पार्टनर के पास हेलमेट नहीं था, सो हेलमेट का वजह से पुलिस ने काफ़ी प्रॉब्लम किया, तो इसी का चलते हम लोग रास्ता में ब्लॉक ले नहीं पाया। तो अभी हम लोग यहाँ डायरेक्ट एलिफेंट फॉल पहुँच गया। ये यहाँ का नज़ारा। चलते हैं अभी नीचे की ओर। अरे भाई, आपको कैसा लगा एलिफेंट फॉल में आके? एलिफेंट फॉल में आके फॉल में बहुत अच्छा लगा, बहुत। ये भी एक फॉल है। ये वाला फर्स्ट फॉल है ना, तो ना एलिफेंट फॉल नहीं, फर्स्ट फॉल है ना। फर्स्ट फॉल कातिवरा सेकंड दे दिया है। सेकंड मेन एलिफेंट फॉल दे दिया है। उधर एलिफेंट फॉल की करने को है? एलिफेंट फॉल तो उसका जो गिरने का वो जो फॉल है ना, पानी, हाँ, वो एलिफेंट जैसे गिरा हुआ जैसा दिखता है। अभी दिखाता हूँ, आजा। चलो देखता हूँ क्यों जैसे एलिफेंट फॉल बोलता नीचे है। गिर रहा है ना, हाँ, वैसा दिखता है। अच्छा ठीक है। हाँ, ये क्या कहते देखो यार। एलिफेंट फॉल ऊपर से दिखाता हूँ आप लोग को, ऐसा दिखता है। कितना सुंदर लग रहा है। अभी नीचे से नज़ारा कैसा दिखता है देखते हैं, नीचे जाके। Sabi, itu na photo click berapa sih sabi itu elephant gira laga shape asal. Itu asal itulah nama dia elephant. Ada kok. अभी हम लोग वापस चलते हैं। मेरा भाई को आज उसका बिछड़े हुए दोस्त मिल गया, वो बहुत खुशी है। एक फोटो शक्ल दिखा दो। ओके गाइस, मिलते हैं अगला वीडियो में जब हम लोग शिलोंग पिक जाएगा। सो टेक केयर एवरीवन। जय हिंद।